तो फ्रेंड्स आज हम अनबॉक्स करेंगे प्रोटोनिक्स ब्रांड का बबल कीबोर्ड, जो कि एक वायरलेस कीबोर्ड है, ब्लूटूथ कीबोर्ड। और देखिए दोस्तों, ये इसका जो प्राइस दोस्तों 899 रुपीज़ है, जो कि मैंने अमेजोन से लिया और मुझे एक दिन डिलीवर हो चुका है ये। और देखिए उसकी वारंटी है, 1 ईयर की वारंटी मिलती है आपको इसके साथ में। और फटाफट से चलिए करते इसको अनबॉक्स और दिखाते हैं आपको कीबोर्ड को एक्चुअल में है कैसा ये। और दूसरे के दोस्तों, ये जो इसकी कुछ वारंटी डिटेल्स है कि वहाँ जाकर वारंटी रजिस्टर करेंगे, वहाँ वारंटी रजिस्टर्ड होगी वहाँ जाके। और जिसकी यूजर मैनुअल है 3 पेज के, आप पढ़ सकते हैं। इसकी वेट डायमेंशन यहाँ दे रखा, देखिए तो वेट डायमेंशन कितनी है, इसका क्या क्या है। और ये है दोस्तों हमारा प्यारा सा कीबोर्ड, सॉरी एक बार देखिए कितना मस्त कीबोर्ड है। जो उसके पीछे बैटरी लगती है दोस्तों, एक मोटे वाली बैटरी लगती है, 10 रुपये 12 रुपये वाली जो आती है मार्केट में आराम से मिल जाती है। तो दोस्तों इस तरह की वीडियोज़ देखने के लिए मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें जो लोग नए हैं, और चैनल वीडियो को प्लीज़ लाइक करें।